आज हम रिव्यू करेंगे एक नया प्रोडक्ट का, जो कि एक डिश ड्राइंग रैक। और जैसे कि हमारे बाकी ये प्रोडक्ट्स हैं, ये भी प्योर 100% एल्यूमिनियम से बना हुआ है। इसकी खास बात यह है कि आपके सिंक के ऊपर प्लेस होता है, तो जब भी आप अपनी क्रॉकरी वॉश करेंगे और उसे इस रैक के ऊपर रखेंगे तो आपका जितना भी पानी है वो सारा सिंक के अंदर गिरेगा। आपके किचन में मैस क्रिएट होने से ये रैक आपको बचाएगा। प्रोडक्ट पसंद आया कि आपको तलाश है 100% प्योर एल्यूमिनियम से बने प्रोडक्ट्स की, तो lucky home.pk विजिट करें। थैंक यू।